लेकिन क्लीनिंग बहुत मैटर करता है। ठीक है, नमस्कार दोस्तों। आज हम लोग के पास एक डेल का बहुत पुराना सीरीज का मतलब लैपटॉप है। मतलब मदरबोर्ड बहुत ही ज्यादा गंदा हो रखा है। ठीक है, मतलब इसमें बहुत ज्यादा मॉइस्चर, डस्ट। तो डस्ट मॉइस्चर के लिए बहुत तरह के मल्टीपल इशू होते हैं। इसमें एक्चुअली 3 बीप आ रहा है, मतलब बोर्ड तो ऑन है लेकिन 3 बीप आ रहा है। ठीक है, इसका फैन घूम रहा है। ठीक है, तो ये 3 बीप क्यों आता है? एक्चुअली 3 बीप का मल्टीपल रीजन हो सकता है। मतलब पीसीएच से भी प्रॉब्लम हो सकता है, आईओ से भी प्रॉब्लम हो सकता है, आरटीसी सेक्शन से भी प्रॉब्लम हो सकता है। ये 3 बीप आने का जो है ये रीजन, बहुत तरह के मल्टीपल रीजन होते हैं 3 बीप आने का। ऐसे अगर 7 बीप आता तो वो सीपीयू के लिए होता, 8 बीप आता तो उसका डिस्प्ले के लिए हो, ग्राफिक्स के लिए हो सकता था। ठीक है, तो ये बीप जो डेल का बीप एरर वाला ये है, वो आपको सिर्फ एक आइडिया दे सकता है, लेकिन आपको डायग्नोस्टिक जो एक्चुअल मेथड है डायग्नोस्टिक करने का, जो इसका पावर सीक्वेंस है, जो इसका ऑन होने का जो सीक्वेंस है, उसको फॉलो करके अगर चलेंगे तो आपको एक्चुअल रीजन दिख जाएगा। मतलब एक्चुअल जो फॉल्ट है वो आपको पता चल जाएगा। लेकिन इसका इस बोर्ड का जो कंडीशन है, ये अभी डायग्नोस्टिक करने से पहले पहले इसको वॉश करना पड़ेगा। मतलब वॉश कैसे करेंगे? आपको सिंपल पानी और साबुन से वॉश करना पड़ेगा। मतलब डिटर्जेंट पाउडर और पानी से अगर वॉश करेंगे तो इस तरह का मॉइस्चर पूरा निकल जाएगा। इससे एकदम पूरा क्लीन करके धो दीजिए। उसके बाद इसको ड्राई कर दीजिए। हो सके तो धूप में रख दीजिए, या फिर आप ड्रायर से ड्राई कर दीजिए पूरा। ठीक है, तो उसके बाद इसको फिर से डायग्नोस्टिक कीजिए। अगर उसमें भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाता है, मतलब उसमें भी प्रॉब्लम कुछ प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाता है, मतलब साफ करने से। ठीक है, अगर साफ करने के बाद भी इस तरह का 3 बीप आए, तब हम लोग पावर सीक्वेंस को फॉलो करके इसको डायग्नोस्टिक करेंगे और इसको रिपेयर करेंगे। ठीक है, क्योंकि डस्ट तो पहले से ही मतलब हर लैपटॉप में रहता है, तो उस डस्ट के साथ जब मॉइस्चर मिक्स होता है तो मल्टीपल जो सेमीकंडक्टर लगे होते हैं, वो सेमीकंडक्टर के पिन में कुछ रैश टाइप का हो जाता है। ठीक है, और डस्ट मतलब मॉइस्चर एक ऐसा कंडक्टर का काम करता है जो अननेसेसरी मतलब कंडक्टिंग करा देता है। जिस पाथ को एकदम क्लीन रहना चाहिए वहां भी कुछ इलेक्ट्रॉन ये हो जाता है, फ्लो होने लगता है। ठीक, तो हम लोग इसको पहले वॉश करेंगे। इसका जो डॉटर कार्ड है ये सारा एक साथ पानी से धो देंगे और इसको पूरा मतलब ड्रायर से सुखा देंगे। मतलब हेयर ड्रायर अगर आपके पास रहेगा तो उससे सुखा सकते हैं, या फिर ब्लोअर से भी हल्का हीट देके बोर्ड को सुखा लेंगे। तो अब सारा पार्ट्स को निकाल लेते हैं। जैसे स्पीकर खोल लिया, उसके बाद ये डॉटर कार्ड सारा जो भी लगा हुआ है सारा निकाल लेंगे। तो आप वाईफाई कार्ड जो भी इसमें पेरिफेरल लगे होते हैं सारे निकाल लीजिएगा। रैम निकाल लीजिएगा, रैम को धोने का ज़रूरत नहीं है। ठीक है, हीटसिंक निकाल लीजिएगा, प्रोसेसर निकाल लीजिए, और वाईफाई कार्ड को धोने का ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो ये अभी पानी और डिटर्जेंट पाउडर डाल के उसको मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें आप बोर्ड को लगभग आधा घंटा के लिए छोड़ दीजिए डुबा के। ऐसे थोड़ा सा रब कर दीजिए और उसके बाद आधा घंटा लगभग इस घोल में, डिटर्जेंट पाउडर और पानी के घोल में बोर्ड को छोड़ दीजिए, जिससे इसका पूरा मतलब जो भी डस्ट मॉइस्चर है वो पूरा मेल्ट होके पानी के साथ निकल जाए। उसके बाद इसमें आपको साफ पानी से धो के इसको सुखाना है अच्छी तरह से। लगभग 12 घंटा तक किसी जगह में खड़ा करके रख दीजिए, जिससे इसका पानी पूरा निकल जाए। लेकिन क्लीनिंग बहुत मैटर करता है। ठीक है, हर बार आपको इस तरह का क्लीनिंग नहीं करना है। जिस बोर्ड में आपको लगे कि बहुत ज़्यादा ये गंदा है, बहुत ज़्यादा डस्ट मॉइस्चर इसमें लगे हुआ है और वो कुछ एरर दे रहा है, तो आप इस तरह के प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। तो इसको क्लीन कर दिए। बहुत पुराना लैपटॉप होने से इस तरह का प्रॉब्लम आपको मिलेगा।
एकदम नया सीरीज के लैपटॉप में इस तरह का प्रॉब्लम बहुत कम ही आता है। तो इसको मैं अभी साबुन पानी से धोने के बाद बहुत नॉर्मल पानी से धोऊंगा, जिससे ये प्रॉपरली इसका साबुन सारा निकल जाएगा। उसके बाद इसको ड्राई करूंगा। साफ पानी से धोने के बाद इसको पूरा अच्छी तरीके से सुखा 12 घंटे के लिए कहीं खड़ा करके छोड़ दीजिए, जिससे इसका सारा पानी निकल जाए। ठीक है, उसके बाद उसको ड्राई कीजिए। उससे क्या होगा ना, उससे सारा मॉइस्चर पूरा ड्राई हो जाएगा, बोर्ड पूरा क्लीन हो जाएगा। ठीक है, तो इसको अभी साफ पानी से धो लेंगे, उसके बाद इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद इसका क्या इसको सनलाइट में सुखाया, उसके बाद इसको एक बार ब्लोअर से हीट कर लेंगे, जिससे अगर थोड़ा बहुत भी मॉइस्चर इसमें बचा होगा तो वो भी उड़ जाएगा। ठीक है, उसके बाद इसको हम चला के देखेंगे कि ये 3 बीप का एरर दे रहा है, या वो अगर प्रॉब्लम्स 3 बीप वाला प्रॉब्लम आ रहा है या फिर वो क्लियर हो गया है। अगर मान लीजिए 3 बीप फिर भी दे तो इसको इसका पावर सीक्वेंस के हिसाब से इसको फिर डायग्नोस्टिक करके देखना पड़ेगा कि कौन सा सेक्शन फेलियर हो रखा है। तो क्लीनिंग करना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि इसका हालत बहुत इस बोर्ड का ख़राब था। अभी बहुत चमचमाता हुआ बोर्ड दिख रहा है, कुछ भी आपका डस्ट मॉइस्चर या फिर किसी तरह का भी रैश इसमें नहीं दिख रहा है। पूरा एकदम सारा बोर्ड क्लीन हो गया पूरा। ठीक है, तो इसको ठीक से थोड़ा हीट कर देते हैं। ऐसे मैंने सनलाइट में लगभग 2-3 घंटा इसको सुखाया है, तो मॉइस्चर तो इसमें होने का अब कोई गुंजाइश ही नहीं है। फिर भी थोड़ा सा हीट कर लेना ज़रूरी है। इसके जो कनेक्टर वगैरह है इसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चर रह भी सकता है, लेकिन वो अभी पूरा क्लीन हो गया है बोर्ड। ठीक है, तो सारा जो पार्ट है डॉटर कार्ड वगैरह, डॉटर कार्ड को भी बहुत अच्छी तरह से धो दिया है। ठीक है, इस सारा पार्ट को थोड़ा थोड़ा हीट कर लेते हैं। उसके बाद हम थोड़ा इसके पीसीएच में भी थोड़ा हीट दे देते हैं। अगर थोड़ा बहुत ड्राई रहा होगा तो वो भी क्लियर हो जाएगा। तो देखिए बोर्ड बहुत क्लीन हो गया है, ज़रा भी डस्ट मॉइस्चर नहीं दिख रहा है, एकदम क्लीन चमचमाता हुआ बोर्ड है ये। तो इसको साफ करने के बाद अब हीट तो मैंने दे दिया, इसमें ब्लोअर से हीट कर दिया बोर्ड को। तो अब इसमें हम चेक करेंगे कि इसमें डिस्प्ले आ रहा है या नहीं, या फिर 3 बीप का जो एरर आ रहा था वो आ रहा है कि नहीं। ठीक है, तो इसमें सप्लाई देंगे, उसके बाद चेक करेंगे कि वो 3 बीप दे रहा है या फिर वो एरर हट गया है। ठीक है, तो इसका प्रोसेसर लगा लेते हैं। प्रोसेसर को भी अच्छी तरह से क्लीन किया था, मतलब इसका जो पिन आउट था वो भी बहुत काला काला हो गया था, तो अभी बहुत क्लियर हो गया है। ठीक है, तो इसको अब इसके स्लॉट में बैठा के ठीक है, टाइट हो गया। तो हीट सिंक फिर लगा ही देते हैं। हीट सिंक लगाने से पहले आप थोड़ा इसमें हीट सिंक कंपाउंड लगा दीजिए, जिसे हीट थर्मल पेस्ट भी कहते हैं। ठीक है, अब इसको टाइट कर दें। आई थिंक अब ये प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, लेकिन अगर कोई सेक्शन फेलियर रहा, मान लीजिए पीसीएच का कोई रिक्वायरमेंट अगर फुलफिल नहीं हो रहा है, या फिर आपका आईओ से कुछ प्रॉब्लम है, आईओ और पीसीएच से ही ये तो इस 3 बीप का ज़्यादातर मतलब
इशू आता है तो हम लोग इसके प्रॉपर मतलब डायग्नोस्टिक करेंगे अगर 3 बीप फिर से आया तो। ठीक है, एक रैम लगा देते हैं। ठीक है, और इसका डॉटर कार्ड में ही आपका ये डीसी सॉकेट लगा हुआ है तो इसका डॉटर कार्ड तो लगाना ही पड़ेगा। इसके बाद इसको पावर देके देखेंगे। एक्चुअली इसमें स्पीकर को सोल्डरिंग किया हुआ था तो स्पीकर तो अभी दिख नहीं रहा है, तो डायरेक्ट हम डिस्प्ले लगा के ही देख लेते हैं। अगर प्रॉब्लम्स क्लियर हो गया होगा तो डिस्प्ले भी आ जाएगा। ठीक है, डिस्प्ले लगा दिया, डीसी को ऑन किया, पावर दे दिया, बोर्ड तो प्रॉपर ऑन है, डिस्प्ले भी आ गया है। तो इसका मतलब बोर्ड पूरा क्लीन करने से ही इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। इसका 3 बीप का एरर अब नहीं आ रहा है। मतलब मैंने देखा है मैक्सिमम टाइम की बोर्ड प्रॉपरली रन करने लगता है। उसके बाद अगर कुछ प्रॉब्लम रहा भी तो उसे डायग्नोस्ट करके आप अगर फॉल्ट फाइंडिंग करेंगे तो आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा। लेकिन अगर प्रॉपरली अगर वॉश नहीं किया हुआ है, क्लीन नहीं है बोर्ड, तो बहुत तरह का प्रॉब्लम वो मतलब करता है। ठीक है, तो थैंक यू। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।